गुड मॉर्निंग माय डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? होप यू ऑल आर प्रिपेयरिंग वेल फॉर योर PA2 एग्जाम्स. ओके, सो इन टुडेज क्लास वी आर गोइंग टू रिवाइज चैप्टर 5, द कीबोर्ड. ओके ओके, सो द कीबोर्ड इट्स अ रेक्टेंगुलर शेप बोर्ड ऑन विच मैनी कीज आर देयर. As you all can see in this picture also, keyboard is a very important part of computer. It is used for typing words, letters, sentences and numbers in computer. If we want to write anything, if we want to type anything, so using keyboard we can do typing. ओके, सो कीबोर्ड का यूज़ हम क्यों करते हैं? कीबोर्ड का यूज़ हम कंप्यूटर में टाइपिंग करने के लिए करते हैं. अगर हमें कंप्यूटर में कुछ भी लिखना है, आपको वर्ड्स लिखने हैं, नंबर्स लिखने हैं, सेंटेंसेस लिखने हैं, तो हमें कीबोर्ड यूज़ करना रहेगा फॉर टाइपिंग पर्पस. ओके, देर आर मैनी कीज ऑन द कीबोर्ड. ओके, द यूज़ ऑफ कीबोर्ड इज़ सिमिलर टू the task of writing anything on a notebook. If you want to write anything in notebook, so you use pencil. Okay, and if you want to write anything in computer, so for that we use keyboard. Okay, okay, so on the keyboard there are 3 types of keys on the keyboard: alphabet keys, number keys and some special keys. So alphabet keys, there are 26 alphabet keys on the keyboard, and each alphabet key has a particular letter on it starting from A to Z. Okay, A to Z, all the letters are there on alphabet keys. Okay, and second is number keys. Number keys, there are 10 numbers keys, number keys on the keyboard. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9. Using these keys we can type any number. Okay, okay, now let's come to the third type of key, special keys. Okay, special keys are which are used for some special purpose. Special purpose like jab bhi hum log likhte hain notebook pe, to do we write without leaving space? Kya hum bina line chhode, bina words ke beech mein space chhode hue likhte hain? No, we leave space between words and we also leave lines between question and answers, hai na? Hum log lines chhodte hain beech mein. So there are many keys which are used for these purposes, like if you want to erase anything, hai na? So for that purpose also we have some keys. All these types of keys are called special keys. Like the first special key is the space bar key. This is the longest key on the keyboard. Aapko dikh raha hai jaise, it is used to give a blank space between words. Okay, agar hame blank space dena hai words ke beech mein, to hum iske liye space bar key use kar sakte hain. Second is enter key. It is used to change the line. Agar aapko typing ke beech mein line change karni hai, line chhodna hai, to iske liye hum log enter key use karenge. Next is backspace key. Backspace key works like an eraser. ठीक है, तो बैक स्पेस की से हम क्या कर सकते हैं? सपोज़ आपने कुछ भी रॉन्ग टाइप कर दिया है, आपको उसे इरेज करना है, तो हम कैसे करेंगे? इन योर नोटबुक यू इरेज विद योर इरेजर. बट अगर आपको कंप्यूटर में कोई भी वर्ड आपने गलत टाइप कर दिया, आपको उसे इरेज करना है, देन यू कैन इरेज बाई प्रेसिंग द स्पेस बार की. ठीक है, स्पेस बैक स्पेस की, सॉरी, यू कैन इरेज यूजिंग बैक स्पेस की. ओके, यू कैन इरेज यूजिंग बैक स्पेस की. ठीक है, जहाँ पर भी आपको लेटर इरेज करना है, आप वहाँ पे कर्सर लेके जाएंगे और बैक स्पेस की प्रेस करेंगे, तो लेफ्ट साइड में जो भी लेटर लिखा होगा वो डिलीट हो जाएगा, पीछे वाला लेटर डिलीट हो जाएगा. लास्ट इज कैप्स लॉक की. कैप्स लॉक की इज़ यूज्ड व्हेन यू वांट टू टाइप इन कैपिटल लेटर्स ओनली. जब आपको कैपिटल लेटर में टाइपिंग करनी होती है, जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा है माई नेम इज़ रिया भाटिया, ये सारा जो सेंटेंस है वो कैपिटल लेटर्स में लिखा हुआ है, तो अगर आपको कुछ भी कैपिटल लेटर्स में लिखना है, देन यू कैन प्रेस कैप्स लॉक की. जैसे ही आप कैप्स लॉक की को प्रेस करते हैं, तो एक उसके बगल में एक लाइट रहता है, वो लाइट ऑन हो जाती है. ठीक है, इट मींस कि कैप्स लॉक की ऑन है, आप जो भी टाइपिंग करेंगे अल्फ़ाबेट कीज़ को, वो कैपिटल लेटर्स में वर्क करेगी. ओके, एंड एज़ यू प्रेस इट वंस अगेन,
मीन्स जब दोबारा आप इसको प्रेस करते हैं तो वो लाइट क्या होती है, ऑफ हो जाती है. इट मीन्स नाउ कैप्स लॉक की इज ऑफ. अभी आप जो भी टाइप करेंगे अल्फाबेट की से वो स्मॉल लेटर्स में आएगा. ओके, सो दिस इज द यूज ऑफ कैप्स लॉक की. ओके, नाउ रिवाइज द एक्सरसाइज एंड क्वेश्चन आंसर. ओके, देर आर ओनली 3 1 वर्ड आंसर्स आर देयर. ओके, सो रिवाइज पेज नंबर 33 फॉर योर टेस्ट. सी यू ऑल इन द नेक्स्ट क्लास. टेक केयर ऑफ योर सेल्फ. बाय बाय.